आइए आज आपको अफ्रीकन सफारी पे मिलवाते हैं यहाँ के अफ्रीकन एलिफेंट से। मैं आपको बताऊँ ये ना मड निकाल निकाल के अपने सूट से खुद को ठंडा कर रहा था, बट जब हम इसे देख रहे थे ना तो ये एकदम से रुक गया और ये हमें ही घूरे जा रहा था और बहुत गुस्सा हो रहा था हमारे ऊपर कि अब बस निकल जाओ यहाँ से, मुझे अपना काम करने दो। फिर हमने थोड़ी देर तक हम वहीं पे रहे। उसके बाद लगा कि नहीं, अब सही नहीं है, इसे अकेला छोड़ते और निकलते हैं यहाँ से। फिर हम आगे निकले तो फिर से इसने खुद को भिगोना फिर से कंटिन्यू कर दिया। बहुत फ़नी था।